गुड इवनिंग फ्रेंड, नमस्कार। मैं डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा, प्रैक्टिसिंग एट जनरल फिजिशियन, मुजफ्फरपुर, जिला परिषद मार्केट में हूँ। टुडे आज हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जिसपे कि पूरे वर्ल्ड में उससे बहुत सारे डेथ हो रहे हैं आज के डेट में, और बहुत तेजी से हमारे भारत में भी वो बीमारी फैल रहे हैं। उस बीमारी का नाम है सीओपीडी, जिसे फेफड़ों में होने का रीजन जो सबसे बड़ी होती है, वजह से फेफड़ों की बीमारी ज्यादातर होती है। और सांस लेने में प्रॉब्लम इसमें दो तरह से होते हैं, जिसको हम बोलते हैं पहले क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, जिसमें कि बहुत लंबे समय से खांसी की प्रॉब्लम रहती है। ये होते क्यों है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस? क्रोनिक ब्रोंकाइटिस जो है मोस्टली आपके फेफड़ों में छोटी हवा की थैलियों में सूजन आ जाती है। हमारे जो सांस लेने की नली होती है, एक पेड़ नुमा स्ट्रक्चर होता है, पेड़ के जैसे आकार होते हैं, एक तना होता है मेन वाली, उसके अलावे अदर अदर ब्रांचेज उसमें होते हैं, छोटे छोटे ब्रांचेज निकलते हैं, जिससे हमारे दोनों साइड के फेफड़ों को ऑक्सीजन देने में मदद मिलती है। मेन उसका जो काम है कि ऑक्सीजन को अंदर ले जाना फेफड़ों में, और कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे फेफड़े में जमा रहते हैं उन्हें शरीर से बाहर निकालना। और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में मोस्टली जो हमारे सांस लेने वाली नली है, उसमें सूजन आ जाती है, बहुत समय से लंबे समय से खांसी रहने की वजह से, और उसमें हमारे बलगम का जमाव हो जाता है, जिसके वजह से जो हमारा ऑक्सीजन जो है, जिसे अंदर जाना चाहिए जितनी मात्रा में हमारे फेफड़ों में, वो पहुंच नहीं पाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड का जितना पास आउट होना चाहिए, हमारे शरीर से बाहर होना चाहिए, वो नहीं निकल पाते हैं। तो इसके वजह से उसे हम बोलते हैं क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। और एक और मुख्य कारण होते हैं, जिसको हम बोलते हैं इम्फाइसीमा। इम्फाइसीमा में क्या होता है, जैसे हमारे पेड़ नुमा स्ट्रक्चर होता है सांस की नाली, जिसमें जो मेजर जो ब्रांचेज होते हैं उसमें इशू नहीं होते हैं ज्यादातर एम्फाइसीमा में, लेकिन जो छोटे छोटे उसके ब्रांचेज होते हैं उसे वो डैमेज कर देता है। डैमेज होने की वजह से जो हमें ऑक्सीजन जो है हमारे ब्लड सेल को मिलने चाहिए जितना, वो डैमेज होने की वजह से वो हमें नहीं मिल पाते हैं, उसे हम बोलते हैं इम्फाइसीमा। ये दोनों तरह की प्रॉब्लम को मिलाकर हम लोग जो प्रॉब्लम है उसे हम बोलते हैं सीओपीडी और क्रोनिक पल्मोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज। ये सभी समस्याएं मिलके जो हमारी बीमारी बनाती है, ये अभी जो है हमारे वर्ल्ड में इस बीमारी की वजह से फोर्थ ऐसी पोजीशन पे है कि जिससे सबसे ज्यादा हमारे वर्ल्ड में उसके वजह से डेथ हो रहे हैं, और इंडिया में भी ये बहुत सेकंड पोजीशन पे ऑलमोस्ट है, जो हमारे पेशेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। दूसरा, इसके लक्षण क्या होते हैं? सबसे पहले हम सीओपीडी के लक्षण, बहुत लंबे समय से इसमें खांसी की प्रॉब्लम रहती है, फीवर बुखार आते हैं, सांस लेने में दिक्कत होती है, इसके वजह से छाती में जकड़न सी महसूस होने लगती है, थकान, शरीर में थकान सा फील होता है, चलने पे या कभी कभी बैठे हुए भी सांस लेने में सांस फूलने की समस्या होने लगती है। और ज्यादा दिन तक ये बीमारी रहने से हमारे दिल पे भी इफेक्ट पड़ता है, हार्ट पे भी इफेक्ट करता है, और लंबे समय तक ये बीमारी रहने से और नहीं रिलीव होने से उस पे हमारे मानसिक तनाव को भी बढ़ाता है, जिससे पेशेंट डिप्रेशन में भी जाने लगते हैं। सीओपीडी के जो आम लक्षण तौर पे, जैसे जैसे बढ़ती है, सांस लेने में अधिक कठिनाई होता है, डेली की हमारी जो नॉर्मल गतिविधि है, डेली की दिनचर्या है, उसमें भी हमें मुश्किल होने लगता है। इससे चिकित्सक उपचार के अलावा काम घरेलू जीवन में दिक्कत होती है। दूसरा है कि सीओपीडी जब हो जाए तो फेफड़े वायुमंडल क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, सूजन हो जाते हैं। तो इसके मुख्य कारण क्या हैं, ये होते क्यों हैं सीओपीडी? सबसे ज्यादा ये रीजन जो है होने का, इसका धूम्रपान। जिस तेजी से हमारे वर्ल्ड में, इंडिया में
धूम्रपान करने वाले लोगों की संख्या बढ़ रही है, उससे सबसे ज्यादा यह नुकसान पहुंचाते हैं। 10 में से ऐसे 9% जो हैं धूम्रपान वाले, वो सीओपीडी से ग्रसित होते हैं लंबे समय तक, अगर वो धूम्रपान करते हैं तो। उसका मेन रीजन जो है धूम्रपान का, उससे जो रासायनिक पदार्थ जो निकलते हैं स्मोकिंग से, वो हमारे फेफड़े को नुकसान पहुंचाते हैं, और उसके वजह से हमें ये बीमारी होने का चांसेस होते हैं। और मुख्य कुछ रासायनिक पदार्थ ऐसे भी हैं जो हमारे फेफड़े को नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे मोस्टली डस्ट। हम अगर रोड पे चलते हैं तो डस्ट की इतनी मात्रा रहती है जो हमारे लंग में जाते हैं, फेफड़ों में, तो हमारे फेफड़ों को वो भी नुकसान पहुंचाते हैं। और बहुत सारे फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर, केमिकल फैक्ट्री में काम करने वाले, कोयला, सीमेंट, आटा चक्की में काम करने वाले लोग, ये लोग जो डस्ट होते हैं उसे इनहेल कर लेते हैं। वो सांस की नली के द्वारा वो फेफड़ों में जाती है और वहां जाके जमा हो जाते हैं, और वहां से वो उन्हें खांसी और ये सब बीमारियां उत्पन्न होती है, और धीरे धीरे वो जाके सीओपीडी में कन्वर्ट हो जाते हैं। दूसरा है तीसरा रीजन है वायु प्रदूषण। रोड पे इतने अधिक मात्रा में फैक्ट्री के द्वारा, मोटर वाहन जो हैं उसके द्वारा जितने भी धुएं निकलते हैं, वो हमारे वातावरण को प्रदूषित करते हैं, और हम रोड पे चलते हैं तो उसे इनहेल करते हैं, सांस लेते हैं, और वो हमारे लंग में जाते हैं, और उससे सीओपीडी होती है। जब भी ऐसी सीओपीडी की समस्याएं हो तो हमें डॉक्टर से कब मिलना चाहिए? सीओपीडी की समस्या लक्षण जैसे जैसे हमें बहुत लंबे समय से खांसी की प्रॉब्लम हो, नियमित रूप से थकान महसूस हो, तो हमें, और बहुत सारे सिम्टम जो अभी हम बताएं कि ये सब लक्षण दिखते हैं, अगर वो सब दिखे तो हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। अगर हम उसमें देरी करते हैं, स्टार्टिंग में हम डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं, तो हमें जल्दी रिलीफ होने के चांसेस होते हैं। नहीं तो बहुत ज्यादा लॉन्ग समय पे अगर हम कंसल्ट करते हैं तो उसमें ठीक होने में भी टाइम लगता है। हम लोग सीओपीडी को एक आम लक्षण में सीने में होने वाली खांसी या खांसी, खांसी क्यों होती है? अब सीओपीडी जो है, इस बीमारी में खांसी होती है तो इतने लंबे समय तक क्यों रहती है, वो ठीक क्यों नहीं होते? सीओपीडी आपके फेफड़े के जो सांस लेने वाली नली है उसमें सूजन आ जाती है, उसमें ज्यादा दिन रहने की वजह से बलगम जमे हो जाते हैं, की वजह से जो ऑक्सीजन और अंदर जाना सांस के नली द्वारा और कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर होना, उसमें दिक्कत आने लगती है। हवा जितना चाहिए हमें वो नहीं मिल पाती है, उसके वजह से वायु में रुकावट और जकड़न खांसी को बढ़ावा दे सकती। आपके फेफड़ों में हमारी छोटी छोटी जो हमारे जो छोटे वाले ऑक्सीजन पहुंचाने वाले जो ब्रांचेज होते हैं, वो डैमेज होने की वजह से जितना ऑक्सीजन हमारे ब्लड सेल को चाहिए वो नहीं मिल पाता है, तो उसके वजह से हमें सांस की नली में और बलगम जमा होने की वजह से सांस की नली जो होती है उसमें जलन होने लगती है, इरिटेशन होने लगता है, और ये इरिटेशन होने की वजह से हमें बार बार खांसी होती है। और कभी कभी तो खांसी इतना अधिक होती है कि उसे कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। मोस्टली अगर हम मॉर्निंग में जब बेड से उठते हैं उस समय खांसी की बहुत ज्यादा होती है सीओपीडी के केस में। और सीओपीडी के खांसी में क्या अंतर है बाकी खांसियों के तुलना में? जैसे अस्थमा बाकी खांसियों से कंपेयर करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन इसमें मोस्टली जो खांसी होती है काफी लंबे समय से होती है, कंटिन्यू होती है, और इसमें जो खांसी के साथ है हमें गाढ़ा येलो तरह का बलगम भी उसमें खांसी के साथ साथ देखने को मिलता है। अगर आप सुबह उठते हैं आपकी खांसी और भी बदतर ऐसे केस में, सीओपीडी वाले केस में होते हैं, लेकिन बाकी केस में ऐसा जरूरी नहीं होता है कि अर्ली मॉर्निंग वो ज्यादा हो। और मोस्टली हमारे देश में ये देखा जाता है कि सीओपीडी के जो पेशेंट होते हैं, मोस्टली इतना पॉपुलेशन होने की वजह से, जनसंख्या होने की वजह से एक दूसरे को भी संक्रमित कर देते हैं। जिस घर में पेशेंट है सीओपीडी से ग्रसित, अगर वो खांसते हैं तो उसके साथ रहने वाले को भी
इसमें इफेक्ट होने के चांसेस पूरा रहते हैं। अगर कोई पैसिव स्मोकिंग करता है, आप नहीं भी पीते हैं, स्मोकिंग नहीं भी करते हैं, तो उसके जो धुआं निकलता है उसे आप अगर सांस के नली द्वारा लेते हैं तो आपको भी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। इसमें मोस्टली देखा जाता है कि सांस फूलने की शिकायत होती है, बहुत तेजी से कभी-कभी इसमें सांस लेने की दिक्कतें होने लगती है। आपका जो डेली का रूटीन वर्क है, डेली ड्यूटी और ये सब में भी प्रॉब्लम आने लगती है। नॉर्मल क्योंकि आप थकान सा फील करेंगे, कभी भी घबराहट, अजीब-सी बेचैनी, सांस लेने में दिक्कत, ये सब होने लगेगी। ज़्यादा दिन रहने से आपके मानसिक तनाव को भी बढ़ाने लगता है। जब किसी को ऐसे बीमारी से अगर ग्रसित हो जाते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए? इस बीमारी का जो कारण है, सबसे मेन जो कारण है, ऑब्वियसली सबसे पहले तो हमें उस बीमारियों से बचनी हो। जैसे स्मोकिंग, जिसको स्मोकिंग की आदत है, उसे हर हाल में अगर इस बीमारी से बचना है या कम करना है तो उसे स्मोकिंग, धूम्रपान को त्याग करना होगा। दूसरा है, अगर हम रोड पे या कहीं केमिकल किसी भी फैक्ट्री जहां हमें डस्ट बहुत ज्यादा मात्रा में है, तो हमें मास्क का उपयोग करना चाहिए काम करते समय। हैंड वॉश करना चाहिए प्रॉपर, एवरी 3 to 4 आवर पे कम से कम 5 से 10 मिनट हैंड वॉश करने चाहिए, ताकि जो उसमें डस्ट हो वो हमारे बॉडी में सांस की नली द्वारा नहीं चला जाए। इसके बाद जो हम रोड पे चलते हैं तो हमें मास्क लगाना चाहिए और ऐसे डस्ट वाले जगह से अपने आप को दूर रखना चाहिए। अगर हमें ये बीमारी हो जाती है तो हमें कैसे पहचान में आएगी? क्या हम उसके लिए जांचें कराएंगे? तो ऐसे बीमारी के लिए सबसे पहले स्पाइरोमेट्री टेस्ट होता है, जिस टेस्ट में एक मशीन होती है, उससे हम फूंक मारते हैं, फूंकते हैं उसमें पूरा हवा को लेके, तो उसका एक ग्राफ बनता है, जिस ग्राफ से ये पता लगता है कि हम इस बीमारी से ग्रसित हैं या नहीं हैं। दूसरा, फेफड़े, छाती का एक्सरे कराना। दूसरा, अगर एक्सरे में बहुत ज्यादा नहीं दिखाई दे तो हम आगे फर्दर जो जांच होती है, सीटी स्कैन, वो करवाते हैं। उसके बाद आर्टियल ब्लड गैस टेस्ट होती है ब्लड से, जिससे हमें ये पता लगता है कि हमारे बॉडी में और ब्लड में कितनी मात्रा में ऑक्सीजन जा रही है सांस के द्वारा और कितना कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर में जमा हुआ है। उससे के उस जांच से हम लोग ये पता करते हैं कि उससे कैसे अब इसका इलाज किया जाए। सीटी स्कैन, एक्सरे, ईवीजी, ये सब कराने के बाद अगर क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और ये एम्फाइसीमा दोनों के लक्षणों के बारे में पता चले तो फिर हमें उपचार में धूम्रपान, ऑलरेडी जो सबसे पहला है, धूम्रपान को हमें त्याग करना चाहिए। जितने भी पॉल्यूशन वाले एरिया हैं उससे अपने आप को दूर रखना है। अगर मजबूरी हो, जाना भी हो, तो हम वहां पे मास्क का उपयोग करेंगे। इतना ये सब बेसिक है। उसके बाद अगर फिर भी ठीक नहीं होता है, देन हम लोग मेडिसिन पे जाएंगे। तो उस ऐसे केस में हम लोग ब्रोंकोडायलेटर देते हैं, जिससे कि जो बलगम जमी हुई होती है वो उसे बाहर निकालने का काम करता है। ब्रोंको जैसे ही बलगम बाहर निकलेंगे, हमारे सांस की नली नॉर्मल होगी, सूजन उसमें कम आएंगे, तो उसके वजह से जितने ऑक्सीजन की हमें जरूरत होती है और जितने कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालने की जरूरत होती है, वो उससे बेनिफिट मिलते हैं। अगर ये सब देने के बाद भी अगर ठीक नहीं होते हैं तो हम लोग इमरजेंसी के केस में स्टेरॉइड का भी उपयोग करते हैं। स्टेरॉइड एक्यूट केस में बहुत फायदेमंद होता है उसका यूज, लेकिन इसे के बहुत साइड इफेक्ट होते हैं, तो जरूरत के हिसाब से ही स्टेरॉइड का यूज किया जाता है। वो हम टैबलेट के रूप में या इंजेक्टेबल के रूप में या इनहेलेशन के रूप में, किसी भी रूप में हम स्टेरॉइड को दे सकते हैं। आपके बेहतर सांस लेने और आपके जीवन सामग्री को बनाना है तो उसके लिए हमें योगा करना चाहिए। फेफड़े को फैलाने के लिए योगा, अगर नहीं पूछे तो बहुत इजी सा तरीका है। आप मार्केट से बैलून खरीदिए, बैलून को फुलाया कीजिए, उससे हमारे जितने भी सांस के नलियां होती है उसमें थोड़ी सी डायलेट होता है, वो फैलता है। तो बैलून फुलाने का भी बहुत अच्छा तरीका है और उसके बहुत अच्छे इफेक्ट देखने को मिलते हैं।
आराम ये सभी करने के बाद भी रिलीव नहीं होता है, तो फिर हम लोग उसको ऑक्सीजन थेरेपी देते हैं। उसके ऑक्सीजन लेवल को देखते हुए अकॉर्डिंग टू दैट हम लोग उसे ऑक्सीजन, एक्सटर्नल ऑक्सीजन सप्लाई किया जाता है। एंटीबायोटिक देते हैं इन्फेक्शन को कम करने के लिए, जिससे कि जो उसके सूजन हैं उसमें रिलीफ मिलता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस उसके अलावा इसे हम लोग जो है अपने खांसी को कम करने और सीओपीडी के लक्षणों को प्रबंधित करने के लिए हम लोग कुछ चीजें स्वयं कर सकते हैं, जैसे बैलून लेके उसे फुलाना, मुंह में हवा भर के, योगा करके, ये सब करके हम लोग चेस्ट को अपना एक्सपेंड कर सकते हैं। और ओवरऑल इस पूरे बीमारी का जो मेन है उसका कि सीओपीडी के साथ जीना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, खासकर तब जब पुरानी खांसी जैसे लक्षण दैनिक जीवन में बाधा डालते हैं। तो हमें हर हाल में खांसी जब भी हो तो उसे ठीक करना चाहिए। स्टार्टिंग में उसे जितना जल्दी आप ठीक कर लें उतनी अच्छी रहती है। नहीं तो हम डॉक्टर के संपर्क में आए और उसे डॉक्टर से कंसल्ट करें और उसे ठीक किया जाना चाहिए। थैंक यू, धन्यवाद।